अगर आपका गला ख़राब है, जुकाम है, खांसी है, तो ये नुस्खा आपके बहुत काम आने वाला है। अदरक को लेके चाकू की मदद से छील के उसे कद्दूकस करके हम इसका रस निकालेंगे। अदरक का रस और शहद दोनों ही गले के लिए बहुत लाभकारी है। थोड़ी सी हल्दी डाल के इसको अच्छे से मिला लीजिए। उसके बाद दिन में 2 बार आधा आधा चम्मच ज़रूर ट्राई कीजिए। बहुत अच्छे रिजल्ट्स हैं इसके।